ये कुछ अनबिलीवेबल होने वाला है भाई। ये बाइक मेरे को यकीन ही नहीं आ रहा कि ये हमारी बाइक है भाई। इतना सेक्सी कलर लग रहा है ना। सो फाइनली दोस्तों हमारे आमिर भाई की KTM 4C390 वापस आ चुकी है। क्या क्या मॉडिफिकेशन किए और कितनी खूबसूरत दिख रही है गाड़ी, आप देख ही ले लो। और आमिर भाई अपनी कितनी खुशी वो भी देख लो। विदाउट ग्राफिक्स किया भाई। इस बार ना मैं बिल्लो रानी एंड ड्रैगन को साथ ले जाने का सोच रहा हूँ भाई साहब। सा अजीब सा मतलब एकदम ट्रांसफॉर्मर टाइप की आंखें देख पा रहे होगे। ये रही इसकी नोज, ये माउथ है इसका भाई साहब। इसके साउंड सुनने के लिए मैं तो भाई लोग मैं वापस आ चुका हूँ यही बताने के लिए कि पूरा वीडियो हमारे कमेंट बॉक्स में है, जाके देख लो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो।